नमस्कार, स्वागत है आपका नयांजर चैनल में। राजस्थान में सावन महीने के आखिरी दिनों में बौछारें बारिश के बराबर हुई, जिससे गर्मी और उमस ने लोगों को खूब परेशान किया। लेकिन अब राहत की खबर है। भादो महीने में मानसून एक बार फिर जोरदार वापसी करने वाला है। मौसम विभाग का अनुमान है कि अगले 3 से 6 दिनों तक सिर्फ हल्की बारिश होगी, लेकिन 23 अगस्त से मूसलाधार बारिश का दौर शुरू होगा, जो कई दिनों तक जारी रह सकता है। कई इलाकों में भारी बरसात और तेज हवाओं की संभावना है, इसलिए लोग सतर्क रहें।